खुद का पीसी बनाने की सोच रहे तो ये कुछ प्रोज एंड कॉन्स आपकी ज़रूर सहायता करेंगे। सबसे पहले कस्टमाइजेशन, आप हर कंपोनेंट को चुन सकते हो, जैसे प्रोसेसर, ग्राफिक कार्ड, मदरबोर्ड, इन सभी को आप अपने कामों के हिसाब से चुन सकते हो। दूसरा, कॉस्ट इफेक्टिव होता है, मतलब आप कम से कम पैसों में अपना पीसी पावरफुल बना सकते हो। थर्ड और अंतिम, आपको बहुत सारा नया एक्सपीरियंस मिलने वाला है और बहुत सारा टेक्निकल ज्ञान प्राप्त होने वाला है। आपको हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन खुद निकालना पड़ेगा, जैसे कंप्यूटर की स्पीड कम होना, ट्रबल शूटिंग, ब्लू स्क्रीन ऑफ डेथ। वारंटी की बात करें तो जब हम खुद का पीसी बनाते हैं तब हर कंपोनेंट की वारंटी अलग अलग होती है, जबकि प्री बिल्ड पीसी में ऐसा नहीं होता। तो आप किस तरीके का पीसी बना रहे हो मुझे ज़रूर कॉमेंट में बताना।